वैलेंटाइंस डे है, वैलेंटाइन स्पेशल हर जगह पे। आई डोंट नो लोगों को क्या लगता है कि वैलेंटाइंस कौन थे, उनको पता भी है या नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। बहुत एक्साइटेड है, वो मुझे लाई है कहीं पे। कहाँ लाई है प्रियंका? सो मैं ओहिनी को हमारा वैलेंटाइन स्पेशल सेलिब्रेट करने के लिए पीतमपुरा लेकर आई हूँ। यहाँ पे एक रेस्टोरेंट है जोश द हाई एनर्जी बार। भूल गई थी। नहीं मैं भूल नहीं थी यार, मैं सीक्वेंस में करना चाह रही थी। और हम यहाँ क्यों आए हैं प्रियंका? तो मुझे डेट पे क्यों लाई हो? यस, मैं यहाँ पे ओहिनी को डेट पे लेकर आई हूँ क्योंकि यहाँ पे आज हम जो भी खाने वाले हैं, जो भी हम ड्रिंक्स ट्राई करेंगे, डेजर्ट ट्राई करेंगे, वो सब होगा वैलेंटाइन स्पेशल के ऊपर। सबसे पहली बात, सारी बातें एक तरफ, और तेरी ड्रिंक में मिर्चें जो है ना, 1 2 3 चुप रहे, 3 मिर्चें एक तरफ। इसमें एक मिर्ची है फुल फॉर द गार्निश एंड इसमें एक मिर्ची तोड़ के दी है सो दैट, पर मैं उसे एक एक काउंट करूंगी। द फ्लेवर गेट्स इनसाइड, द मिर्ची का फ्लेवर गेट्स इनसाइड। मेरा बहुत ही ज़्यादा मन था, आई लाइक माई ड्रिंक्स लिटिल स्पाइसी, तो मेरा थोड़ा सा मन था कि मैं थोड़ा सा स्पाइसी ड्रिंक ट्राई करूँ। एंड दिस इज व्हाट इट इज, इट हैज़ लाइम, इट हैज़ ऑरेंज जूस, इट हैज़ जिंजर एंड इट्स कॉल्ड द बर्निंग डिज़ायर। बर्निंग डिज़ायर है ये मेरा वैलेंटाइन स्पेशल। ओके, बट मेरा वैलेंटाइन स्पेशल बहुत ही सिंपल और बहुत सोबर सा है क्योंकि मुझे अपनी ड्रिंक्स में इतना ज़्यादा ये तीखापन नहीं पसंद। मेरी ड्रिंक का नाम है वैलेंटाइन क्रश और इसके अंदर पोमीग्रेनेट्स और लाइम मिक्स है। सो लेट्स ट्राई। अनार का जूस, पोमीग्रेनेट अनार का जूस। सो चीयर्स। चीयर्स। हमारा फूड प्रिपेयर हो रहा है और हम बहुत एक्साइटेड हैं। सटल, वेरी सटल। मेरा तो बहुत सही है। बिकॉज़ मैं बहुत ये दिखने में इतना ज्यादा लेट मी स्पीक ना, ये दिखने में इतना ज्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। सो मिर्चें होने के बावजूद मैं ट्राई करूंगी। ओके, सटाक से तीखापन लगा है मुझे। I love it, मुझे तो बहुत डिलिशियस लग रहा है। अगर आपको अपने फूड के साथ ड्रिंक्स ऑर्डर करने हैं तो गो फॉर अ लिटिल सॉफ्टर। इसके लिए मत जाइए, गो फॉर लाइक इफ यू हैव टू बिगिन योर वैलेंटाइन्स या एंड करना है आपको, सो जस्ट ऑर्डर दिस वन, दिस इज। लेकिन ये आपको बाय 1 गेट 1 है, तो आई एम वेरी हैप्पी। अगर आपको तीखा थोड़ा सा पसंद है अपने ड्रिंक्स में भी, so you can order this। और लेकिन प्रियंका is all for offers, so she's found one place। हाँ, उसको एक जगह मिल गई है जहाँ पे buy one get one मिल रहा है। Yes, one और ये कॉकटेल मॉकटेल शेक सब में है यार, तो हाँ, so cocktail mocktail shakes you get buy one get one। So, हमारा खाना आ गया है। Very hungry, very बहुत भूख लग रही है। अच्छा ओहिनी क्या क्या है बताओ? Margarita pizza we have some red wine infused chicken and और हमारे पास है एक heart shaped butter chicken pizza। तो butter chicken lovers के लिए butter chicken pizza जिसकी topping is also butter chicken gravy। हाँ, और ये दोनों ये इतने क्यूट से लग रहे हैं हार्ट शेप में। प्रियंका इज ऑल अबाउट लव टुडे, उसको बहुत प्यार हो रहा है आज सडनली, और खाने में भी उसको बहुत प्यार दिख रहा है। वैलेंटाइन। ये जो रेड वाइन चिकन टिक्का है, रेड वाइन इन्फ्यूज चिकन टिक्का हाँ। है, ये बेसिकली वैलेंटाइन स्पेशल इसलिए क्योंकि ये रेड कलर में है। सो द कलर ऑफ रेड इज so the color of love is red। Sorry, I'm very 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 wrong with love, I'm going in the wrong direction। हमको बहुत भूख लग रही है, आपको समझ आ रहा होगा। तो मैं तो हाँ, like wafers जैसे थिन क्रस्ट का मजा ही है। तो तुझे कैसा लगा ये? पिज्जा का मजा ही है, दिल के तो टुकड़े टुकड़े कर दिए हमने। आधा दिल हमारे पेट में है। We have half the pizza in our stomach, which was basically उसका ऊपर वाला पोर्शन दिल का, और दिल का अभी सिर्फ नीचे वाला पोर्शन रह गया है जो हमारे दिल तोड़ दिया। So
ये है रेड वाइन इन्फ्यूज टिक्का ओहिनी खा, ट्राई कर। कैसा है? प्यार प्यार, मेरे दिमाग में प्यार चढ़ गया है। इट्स रियली डिलीशियस। Are you serious? Because it's so spicy. Look at her face. बहुत बहुत डिलीशियस है। मेरा वर्डिक्ट will be in favor of this. Do you sense the masala? बट इतना तीखा नहीं है, मतलब मैं तीखा बिल्कुल नहीं खाती, बट ये बहुत सही है और बहुत। इसका स्पाइसी फ्लेवर जो है, जस्ट लुक एट द कलर, रेड। ओहिनी के लिए द रेड इज द कलर ऑफ द सिंबल है ना, जो तुम उल्टा पुल्टा बोल गई थी। ये मुझसे भी गलत चली गई है वहाँ पे। कोई इतना गलत मैंने बोला था, ये उससे भी गलत चली गई है। रेड इज द कलर ऑफ द सिंबल। सम एक्जिस्टेंशियल relish is on. मैंने इसमें प्याज चढ़ा हुआ है। So they work on their presentation. उनका presentation बहुत अच्छा है। That's a very good thing. Look at this, guys. What is this? प्याज, अनियन। Onion. This is very important. हमारी जिंदगी का बहुत important हिस्सा है प्याज, जो हमें बहुत कम मिलता है आजकल। और जहाँ हमें मिलता है, हम वहाँ पागल हो जाते हैं। yes, exactly. तो ओहिनी के साथ तो ऐसा, जहाँ वो प्याज देती है वहाँ वो पागल हो जाती है। तब पापड़ नहीं रखोगे तुम इसके ऊपर? Sorry. वो चम्मच नहीं है। Doesn't work like that. I forgot. Okay. It's okay. You want Don't make papad? fun of Papad. me now. Don't make fun of me. रुक जा, रुक जा। No, I want papad. I don't like papad. सच में delicious. अच्छा, अब इस दिल के टुकड़े करें। बॉलीवुड भाषा का प्रयोग। ट्राई। तो मुझे ही दे, ट्राई। तू भी कर ले। इसका जो सॉस है ना, वो बहुत क्या कहते हैं, एक सटाक से, हाँ टैंगी, एग्जैक्टली। मुझे वो वर्ड नहीं मिल रहा था, टैंगी है। टैंगी, पंजेंट। हाँ। मार्गरीटा लवर्स, बहुत हैवी नहीं है ये पिज्जा। दैट्स द बेस्ट पार्ट। मार्गरीटा यूजुअली ऐसा बन जाता है कि थोड़ा सा चीज की वजह से हैवी और gooey हो जाता है, तो आपका टेस्ट थोड़ा सा ब्लैंड रह जाता है। लाइक यू वांट सम टेस्ट ऑफ चेंज, बट दिस इज नॉट एट ऑल ब्लैंड। दिस हैज टैंगी फ्लेवर। क्योंकि सॉस, द टॉपिंग इज नाइस। बट अगर मैं अपनी प्रेफरेंस बोलूँ ना, तो मुझे सबसे ज़्यादा ना इसमें से ये पसंद आया। आई जस्ट लव इट। डिजर्ट्स आ चुके हैं, डिजर्ट आ चुका है हमारे लिए। डिजर्ट इज हियर। Oh my God! It looks so एक्सोटिक, बहुत ही एक्सोटिक है ये। इसको मैं देखती रह रही हूँ। ये कोई पीस ऑफ आर्ट लग रहा है मेरे लिए। तो इट्स अ पीस ऑफ आर्ट। जो ये है ना, ये बहुत ज़्यादा मुझे अट्रैक्ट कर रहा है। So this is basically candy floss is what I can make out. बुड्ढी के बाल। बुड्ढी के बाल। Delicious. यार, I don't want to break Very this. nice, so pretty. But I don't want to break this. मेरी बचपन की यादें ताज़ा होगी। तो प्रियंका की आदत है खाने के बीच में डिजर्ट ट्राई करना। हाँ। अब हम उसी पड़ाव के आगे बढ़ रहे हैं। जा रहे हैं। तो प्रियंका अपने डिजर्ट ट्राई करेगी, मैं हाँ। अपना डिजर्ट बाद में खाऊंगी क्योंकि मैं सिविलाइज्ड हूँ। Excuse me? मतलब मैं क्या? यार मतलब मुझे अच्छा लगता है, मतलब क्या यार, टिपिकल खाने के बाद डिजर्ट खाना क्यों? सॉरी। अच्छा, वो एक स्पून पास कर दे यार। मेरे को ना एक तो इसको तोड़ना नहीं है। I don't want to break this, but still. ये पूरा है खावे तो। ये बहुत सॉफ्ट है। मुझे पता है, आई एम नॉट अ वेरी बिग फैन ऑफ डेजर्ट्स, बट ये बहुत सही है। और इसका टेस्ट ना इसके साथ आया है। मैं तू सिंपल खाएगी तो बोलेगा तो नॉर्मल मूस खा रही है। तेरे में से ही खा लो। अच्छा, तुम तो सिविलाइज्ड पर्सन हो ना, हम तो अनसिविलाइज्ड हैं। नहीं, मैंने ऐसे कभी नहीं बोला। सॉरी। तुम बहुत सिविल तुम हो। तो ट्रोल होने वाली हो इस के बाद। बट ट्राई कर, लेकिन इसके साथ ट्राई करियो। तेरे में से। हाँ, मेरी माँ मेरे में से।
मेरा वाला मैं खाऊंगी आफ्टर चालू है? आफ्टर माय फूड्स डन। उन्हें ऐसे नहीं इसके साथ लेता भी देखो टेस्ट आएगा। प्रियंका अपनी मनमानी कर रही है। सिंगल ट्राई करके देख, देखो अपना डिफरेंस पता चल जाएगा। समझ आया? देखो डिफरेंस समझ में आया क्योंकि ये थोड़ा सा क्रिस्प है एग्जैक्टली, और ये इट्स लाइक अ गुड कंट्रास्ट। हाँ, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है और ये उतना ही क्रिस्पी है। तो वही नहीं, हमने जो इतना सब कुछ खाया है उसका कॉस्ट क्या क्या है? द मार्गरीटा पिज्जा इज फॉर 179, वेरी वेरी रीजनेबल। और मेरा जो बटर चिकन पिज्जा था हार्ट शेप वाला, वो है 219 रुपीज, क्वाइट वर्थ इट। और रेड वाइन इन्फ्यूज्ड चिकन टिक्का जो था, जो मुझे सबसे ज्यादा, दैट्स माय फेवरेट, दैट वाज फॉर 239 रुपीज। And in the end, this beautiful dessert, yummiest dessert, is just ₹159 rupees. So it's very standard, हाँ, बहुत ही स्टैंडर्ड प्राइसिंग है। आपका वैलेंटाइन बहुत खास होने वाला है। She's going to do all the talking. I'm going to eat my dessert. I'm eating. I love it. वाह, इसे पसंद आया डेजर्ट, आई एम क्वाइट हैप्पी विद दैट। बट गाइस, ओवरऑल बहुत सही था हमारा एक्सपीरियंस, राइट? तुझे पसंद आया ना? तो हमारी डेट तो ऑसम रही है, बाकी आप भी आओ, आपकी डेट भी ऑसम जाने वाली है। बाय बाय, हैप्पी वैलेंटाइंस डे गाइस। ये है ABP न्यूज़, आपको रखे आगे।